Respected Dean Students Welfare, Professor Sayed Ali Mashraf Jaisi sir, today's speaker, Professor Gulfisha Habib, Chairperson, Internal Complaints Committee, Manu, SIP Organizing Team, Senior Professors, Faculty and my dear students. Assalamu alaikum and warm welcome to all. I, Dr. Afsha Abdul Karim, Department of Education and Training, welcomes all of you for today's talk on gender and ICC. I hope you all are enjoying all the sessions and activities. So gender sensitization and awareness is a significant aspect of the university system. And all students should be aware of the rules and functioning of the Internal Complaints Committee. Before listening to our today's speaker, Professor Gulfisha Habib ma'am, I would like to briefly introduce ma'am to you all. Though everyone is aware of this magnificent personality, but still I would like to introduce her for the new students. Dr. Gulfisha Habib, Professor of English, Directorate of Distance Education. Her areas of interest include English language and literature in English, literary theory and criticism, open distance learning and creative writing. She has published many research papers in international and national journals, apart from publishing many books such as English for Speaker of Urdu, a proficiency course published by Orient Black Swan. She was awarded UGC Major Research Project on Literature and Environment, an Eco-Critical Approach. She is associated with various universities such as IFLU, University of Hyderabad, Usmania University, SRTM University, Mahatma Gandhi University, Dravidian University, Savitribhai Phule University, and Jamia Millia Islamia, New Delhi. In various capacities, including research, evaluation, membership of a board of studies and expert committee. She has supervised research at MPhil and PhD levels, apart from participating in many national and international conferences, seminars, and workshops. A lot of contribution from ma'am. Now, I would like to request Professor Gulfisha ma'am and her team to please address the gathering and share the information and details regarding gender and ICC. Please, ma'am. Thank you, Dr. Afsha. Good afternoon. Assalamu alaikum to everyone. Welcome to the afternoon session on gender sensitization and ICC. I thank DSW, the entire team of DSW, for inviting the ICC team over to address the new students today. I have structured my presentation on gender sensitization and ICC in this manner. Pehle hum introduction denge chota sa, jisme hum understand karne ki koshish karenge ki what is ICC, what is sexual harassment. Phir hum mukhtasar sa dekhenge what is this Government of India Act on sexual harassment. Phir hum dekhenge ki UGC ke regulations kya hai on the sexual harassment. Then we will introduce you to the composition of ICC at Manu. ICC ke kaun se members hai Manu mein. And again, very briefly, bahut mukhtasar se, what would be my personal advice to everyone to ensure that we do not have any such incidents on campus. So this is broadly the structure of my presentation. In the course of the presentation or soon after my presentation, मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि हमारे जो भी टीम मेंबर्स हैं यहाँ पर सारे आईसीसी के मेंबर्स बैठे हुए हैं, वन ऑफ अ स्टूडेंट मेंबर्स इज सिटिंग इन द ऑडियंस, तो मैं आप सबसे भी रिक्वेस्ट करूंगी कि आप भी मुख्तसर से आए एंड स्टूडेंट्स को एड्रेस करें, ताकि द मेन पर्पस ऑफ इंटरेक्टिंग टुडे इज़ दैट आप सब हम सबसे फेमिलियर हो जाए. अगर आपको कभी भी किसी किस्म की एडवाइस की ज़रूरत पड़े तो आप जान सकें कि आईसीसी के कौन मेंबर्स हैं, किसके पास जाकर आप मिल सकते हैं, किससे आप आपके डाउट्स क्लैरिफाई कर सकते हैं. Who's handling the pop? Yeah, please move to the next slide, please. हम ये कोशिश करते हैं कि to understand what exactly do we mean by ICC. काफ़ी देर से पहला स्लाइड सामने था, आप पढ़े होंगे द फुल फॉर्म ऑफ आईसीसी, इंटरनल कंप्लेंट्स कमिटी. लेकिन जैसे ही हम आईसीसी कहते हैं तो काफ़ी डाउट्स आ जाते हैं स्टूडेंट्स में, व्हाट काइंड ऑफ कंप्लेंट्स आर एड्रेस्ड बाय आईसीसी. कई स्टूडेंट्स जो नए होते हैं, जो यूनिवर्सिटी माहौल या कॉलेज एटमॉस्फेयर में नए होते हैं, वो कन्फ्यूज हो जाते हैं कंप्लेंट्स कौन से कंप्लेंट्स है. हॉस्टल में सीट नहीं मिला तो क्या हम आईसीसी के पास आएंगे.
क्लास में टीचर या कोई फेलो स्टूडेंट से कोई डिसिप्लिन का प्रॉब्लम है तो क्या हम ICC के पास आएंगे? हमको ट्रांसपोर्ट नहीं मिल रहा तो क्या हम ICC के पास आएंगे? एडमिशन में किसी किस्म का प्रॉब्लम है तो क्या हम ICC के पास आएंगे? नहीं. इंटरनल कंप्लेंट्स कमिटी इज एस्टैब्लिश्ड विद अ वेरी स्पेसिफिक पर्पस बेस्ड ऑन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ऑन द सेक्शुअल हरासमेंट ऑफ वुमेन प्रिवेंशन प्रोहिबिशन एंड रिड्रेसल एक्ट 2013. UGC को इसको एक शॉर्ट फॉर्म, UGC में इसका एक शॉर्ट फॉर्म है POSH, POSH, प्रिवेंशन ऑफ सेक्शुअल हरासमेंट. तो ICC डील्स वेरी स्पेसिफिकली विथ एनी कंप्लेंट दैट रिवॉल्व्स अराउंड सेक्शुअल हरासमेंट. तो इससे अब हमको आगे बढ़ना है. व्हाट एग्जैक्टली डू वी मीन बाय सेक्शुअल हरासमेंट? नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. आपके स्क्रीन पे जो है पढ़ना शायद थोड़ा मुश्किल होगा. Everything was important, so I have tried to put the whole passage there. These are the opening lines of the act. Yahan par jo red font mein diya gaya hai, that is more important. Why is this act? What is the importance of this act? Ye act kis tarah se hamare constitution se juda hua hai, hamare fundamental rights se juda hai, kaun se article se juda hua hai? One, every woman has a right to life. She has right to equality. She has right to work with dignity. ये न सिर्फ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक्ट है बल्कि एट द ग्लोबल लेवल, ऑन द इंटरनेशनल लेवल ऑल्सो ये ह्यूमन राइट्स इश्यू बन जाता है. बिकॉज इट इज़ एक्सेप्टेड ऑल ओवर द वर्ल्ड दैट द राइट टू वर्क विद डिग्निटी इज इम्पॉर्टेंट फॉर अ वुमन. एंड अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में सेक्शुअल हरासमेंट होता है तो दिस डिग्निटी इज लॉस्ट, द राइट टू इक्वालिटी इज लॉस्ट. Therefore, it is very important that every organization ensures that we have equality and respect and dignity for the women. इसी एक्ट के तहत, इसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट के तहत डेफिनेशन दिया गया है सेक्शुअल हरासमेंट का. यहाँ पर आप चार या पांच पॉइंट्स देख रहे हैं. नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. What is important are the words in brackets, whether directly or by implication. अगर directly हो तो काफ़ी आसान है कंप्लेनेंट को, रिस्पॉन्डेंट को, किसी को भी. लेकिन यहाँ पर दिस एक्ट हैज़ बिकम टू कॉम्प्रिहेंसिव बाय यूजिंग द वर्ड इम्प्लिसिटली. जो जाहिर है जो जाहिर नहीं है दोनों गेट इंक्लूडेड इन दिस. सो व्हाट आर दीज थिंग्स दैट कॉन्स्टिट्यूट सेक्सुअल हरासमेंट? फिजिकल कॉन्टैक्ट. अब ये नहीं कि कोई बिल्कुल किसी के करीब आ जाए एंड टच करे. वेरी स्मॉल मैटर्स, माई अदर कलीग्स विल टेल यू शॉर्टली. आप क्लासरूम में हैं, जनरल क्लासरूम का सेटअप होता है, टीचर के पास एक टेबल चेयर होती है. इफ़ देर इज़ अ लेडी टीचर इन योर क्लासरूम और अगर आप टीचर से बात करना चाह रहे हैं तो आप टेबल के उस साइड ठहर के बात करेंगे, ना कि इस साइड आ जाएंगे. ये कॉमन कंप्लेंट हमारे सारे लेडी टीचर्स का होता है कि स्टूडेंट्स, स्पेशली द बॉय स्टूडेंट्स, बिल्कुल कुर्सी के करीब आ जाते हैं बात करने के लिए. वाई इज़ द टेबल देयर? द टेबल इज़ देयर टू मेंटेन अ डिस्टेंस. सिमिलरली आप का को एजुकेशन सिस्टम है, देर विल बी गर्ल्स इन द क्लासरूम. तो जब आप गर्ल्स से बात करते हैं तो मेंटेन अ डिसेंट लिमिट. एक्चुअली ये पूरे एक्ट को समझने के लिए, ICC को समझने के लिए दो चार चीज़ें ही बहुत इंपॉर्टेंट है. वन, लोअर योर गेज, अपनी नज़र नीचे रखिए. मेंटेन अ डिस्टेंस जब भी, एंड दिस डिस्टेंस इज नॉट जस्ट फिजिकल डिस्टेंस, इट इज़ ऑल्सो इमोशनल डिस्टेंस, इट इज़ ऑल्सो सेंटिमेंटल डिस्टेंस. The other points are there. As I move on, I'll also talk about them. आम तौर से किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, especially colleges and institutions में, बड़े लेवल के पॉइंट जो वहाँ पर दिखाए जा रहे हैं ये इश्यूज़ नहीं आते हैं. लेकिन छोटे छोटे इश्यूज़ होते हैं जो कि सेक्शुअल हरासमेंट के केसेस बन जाते हैं. दैट आई विल कम टू इन अ फ्यू मोमेंट्स फ्रॉम नाउ. लुक एट द लास्ट पॉइंट. Any other unwelcome physical, verbal or non-verbal conduct of sexual nature. This is again a very complex thing. यहाँ पर अगर आपकी नज़र किसी पर रुक जाती है, that could also be sexual harassment. आप कितनी देर तक किसके चेहरे पर नज़र डाले हुए हैं. And gaze, when we look at somebody, our eye contact should be limited only to the face, not beyond that, not below that. ये एक डिसेंट लिमिट है. सो वेन एवर यू टॉक टू एनी बडी, इट कुड बी ए टीचर, इट कुड बी ए फ्रेंड, इट कुड बी ए क्लासमेट, तो रिमेंबर इट इज़ ओनली दिस ट्रायंगल, नो गेज बियॉन्ड दैट ट्रायंगल. फर्दर, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. टॉकिंग अबाउट सेक्शुअल हरासमेंट,
the act goes further and lays down certain important aspects. आप हर सेंटेंस में देखें वहाँ पर हर एक पॉइंट में implied or explicit, जहाँ जहाँ implied word का use का इस्तेमाल किया जा रहा है that makes things very difficult. And इस act के तहत जो complainant होता है उसको ज़रूरी नहीं है कि वो प्रूफ करे कि हाँ this is what has happened to me. Respondent जिसके ऊपर complaint की गई है उनकी ज़िम्मेदारी बनती है कि वो प्रूफ करे कि नहीं मैंने ऐसा नहीं किया. तो बॉयज़ हैव टू बी वेरी वेरी केयरफुल. नाउ लुक एट ऑल द पॉइंट्स दैट आर गिवन इन द रेड फॉन्ट. प्रॉमिस ऑफ प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट. एक क्लासरूम सिचुएशन में अगर कोई टीचर अ मेल टीचर टेल्स द फीमेल स्टूडेंट गर्ल स्टूडेंट कि शाम में मिलो कल असाइनमेंट है पढ़ाई में हेल्प करता हूँ अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे. दिस इज इनडायरेक्ट वे ऑफ सेक्शुअल हरासमेंट. This next slide is extremely important. What are the powers of ICC? ये आम तौर से हम भूल जाते हैं. Government of India के Act के तहत the Internal Complaints Committee has powers that are equal to the powers of a civil court. अगर हम के हमारे पास कोई complaint आती है और अगर हम किसी को summons भिजाते हैं तो वो इतना उतना ही important हो जाता है जितना कि court के summons. साथों साथ अगर हमको कोई डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की ज़रूरत पड़ती है वेदर इट इज़ फ्रॉम द हॉस्टल डिपार्टमेंट या फ्रॉम योर होम एट्सेट्रा एंड इफ यू से कि ये डॉक्यूमेंट्स प्लीज़ प्रोड्यूस कीजिए आईसीसी को देन इट बिकम्स बाइंडिंग. नोबडी कैन रिफ्यूज दीज डॉक्यूमेंट्स टू आईसीसी. सो प्लीज़ डू नॉट टेक द वर्क ऑफ आईसीसी लाइट. कमिंग टू द एस्पेक्ट ऑफ द डेफिनेशन ऑफ विमेन. पूरे एक्ट में द वर्ड गर्ल्स इज़ नॉट यूज्ड. जनरली द वर्ड वुमेन इज़ यूज लेकिन उसके साथ साथ ये वेरी क्लियरली दिया गया है कि ऑफ एनी एज ग्रुप. यू कैन नॉट से रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ था वन जेंटलमैन पीड ऑन अ सीनियर सिटीजन ऑन अ फ्लाइट. उनके फादर का ये एक्सक्यूज था कि शी इज़ एन ओल्ड वुमेन शी इज़ 72 ईयर्स उसे क्या करना है. गलती तो गलती है. एज डज नॉट मैटर एनी वेयर. इट कुड बी अ स्मॉल गर्ल इट कुड बी एन ओल्ड वुमन इट कुड बी अ रिटायर्ड पर्सन. All women in the act are treated equally. यहाँ पर कैंपस में जितने भी लोग जुड़े हुए हैं the women, the girls, there could be students, there could be scholars, ये हमारा contract staff हो सकता है ये हमारा teaching, non-teaching staff हो सकता है. There could be participants in the conference जो कुछ एक या दो दिन के लिए हमारी university में हैं. There could be visitors who have come to the university for any purpose. या जब हमारे students कहीं बाहर जाते हैं campus के या आप लोग किसी विजिट पे कोई दूसरे कैंपस को जाते हैं फॉर एन इवेंट एट्सेट्रा तो देन द वुमेन देयर ऑन दैट कैंपस इफ दे हैव एनी कंप्लेंट अगेंस्ट द बॉय स्टूडेंट्स ऑफ अ यूनिवर्सिटी और द मेन स्टाफ ऑफ अ यूनिवर्सिटी ये भी आईसीसी को कंप्लेंट कर सकते हैं. देन वी कम टू द यूजीसी रेगुलेशंस. यूजीसी रेगुलेशंस खास तौर से यूनिवर्सिटी कॉलेज के माहौल को देखते हुए बनाए गए हैं. द गवर्नमेंट एक्ट इज ओपन टू ऑल ऑर्गेनाइजेशंस बिकॉज यू जी सी के अंडर सारे यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस हायर एजुकेशन आते हैं. दिस एक्ट इज़ अ लिटिल मोर स्पेसिफिक एंड यहाँ आप देख लीजिए हाउ यू जी सी ट्राइज टू इंक्लूड जस्ट अबाउट एवरीबडी. द सेकेंड पार्ट ऑफ दैट पैसेज देयर वेयर इट सेज एनी जेंडर बेस्ड वायलेंस परपेट्रेटेड अगेंस्ट एम्प्लॉयज एंड स्टूडेंट्स ऑफ ऑल सेक्सेस इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर जेंडर रिकोगनाइजिंग प्राइमरली दैट वुमेन एम्प्लॉयज एंड स्टूडेंट्स and some male students and students of the third gender are more vulnerable. तो यू जी सी के एक्ट में सभी इंक्लूडेड है नॉट जस्ट वुमेन स्टूडेंट्स बट ऑल्सो बॉय स्टूडेंट्स. अगर मैन या बॉय स्टूडेंट्स को भी लगता है कि उनके साथ सेक्शुअल हरासमेंट हो रहा है तो दे कैन ऑल्सो अप्रोच आई सी सी. नेक्स्ट स्लाइड ऑफ यू जी सी. यहाँ पर दो आई हैव टेकन ओनली टू पॉइंट्स विच आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. फर्स्ट पॉइंट फॉर द स्टाफ. अगर किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में कोई स्टाफ है इनके अगेंस्ट कोई कंप्लेंट आता है आईसीसी में एंड इफ इट इज़ प्रूव्ड देन सर्विस रूल्स के तहत जो भी पनिशमेंट ले सकते हैं लेंगे. इसके अलावा आईसीसी हैज़ पावर्स दैट गो बियॉन्ड द सर्विस रूल्स. अगर सर्विस रूल्स में भी कुछ ऐसे चीज़ें नहीं हैं एंड आईसीसी रिकमेंड्स कि ये एक्शन लिया जाए इस फैकल्टी के अगेंस्ट देन दैट एक्शन विल बी टेकन. सेकेंड पॉइंट मोर इम्पॉर्टेंट फॉर द स्टूडेंट्स. अगर एक केस के दौरान आईसीसी में ये पता चलता है कि येस दिस स्टूडेंट हैज़ कमिटेड अ मिस्टेक एंड शुड बी पनिश्ड देन ये पनिशमेंट
एट एनी एक्सट्रीम लेवल हो सकती है, इंक्लूडिंग रस्टिकेशन, कंप्लीट रिमूवल फ्रॉम द यूनिवर्सिटी. तो इसके लिए सभी को बहुत अलर्ट होना है. द एक्ट, लेट मी रिमाइंड यू, ऑल्सो स्पीक्स अबाउट प्रिवेंटिव एक्शन रादर देन पुनिटिव एक्शन. प्रिवेंशन इज बेटर देन टेकिंग पनिशमेंट और गिविंग पनिशमेंट. तो हमारी पूरे ICC मेंबर्स, तो पूरी टीम ऑफ ICC और ICC मनु का यही हमेशा इरादा रहता है, दैट आवर मेन फोकस ऑफ अटेंशन इज ऑलवेज दैट वी प्रिवेंट एनी सच इंसिडेंट हैपनिंग ऑन कैंपस. आई वुड नाउ लाइक टू इंट्रोड्यूस द टीम. एज डॉक्टर अफशा ऑलरेडी टोल्ड यू, आई एम द चेयरपर्सन ऑफ ICC. मेरे साथी है डॉक्टर शफीक अहमद. डॉक्टर शफीक अहमद सर इज ARD DDE. मेरे साथ इसी बिल्डिंग में सर का ऑफिस है. वी हैव डॉक्टर शाकिरा. डॉक्टर शाकिरा इज़ फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग. वी हैव मिस ज्योति, शी इज़ फ्रॉम द परचेस सेक्शन. एंड वी हैव डॉक्टर अरुंधति, शी इज़ फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ CSNIT. अवर स्टूडेंट मेम्बर मिस नुसरत इज़ हियर. हमारे और एक आध स्टूडेंट से जो इस वक्त यहाँ पर नहीं है, आई वुड लाइक ऑल ऑफ यू टू बी वेरी फेमिलियर विद द ICC टीम. जब भी आपको लगे, इट नीड नॉट बी ए कंप्लेंट, ऐसे नहीं कि कंप्लेंट करना है तो ये ICC के पास है. आपको कभी कुछ मशवरा लेना हो, एडवाइस लेना हो, या और ज़्यादा जानकारी लेना हो, फील फ्री टू अप्रोच एनी वन ऑफ अस एनी टाइम. द थ्री स्टूडेंट मेंबर्स नेम्स आर गिवन हियर. स्टूडेंट मेंबर का टर्म 1 ईयर के लिए होता है. द अदर मेंबर्स टर्म इज़ फॉर अ पीरियड ऑफ 3 ईयर्स. वेरी ब्रीफली आई वुड लाइक टू टच ऑन द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ICC. आप वहाँ पर देख रहे हैं, दीज आर वेरी ब्रीफ, 1, 2, 3, and 4 ओनली आर लिस्टेड आउट. एक्सक्यूज मी, point 1, वी प्लान और आवर एम, आवर गोल इज टू इंश्योर एन एटमोसफियर वेयर वीमेन कैन वर्क एंड स्टडी इन डिग्निटी. डोंट ट्रीट अस लाइक ऑब्जेक्ट्स, डोंट ट्रीट अस लाइक थिंग्स, ट्रीट अस लाइक ह्यूमन बींग्स. वो काफ़ी है. अगर आप आपके क्लासरूम में गर्ल स्टूडेंट्स को, स्टाफ रूम में लेडी स्टाफ को, या कहीं पर भी इन एनी स्पेस, इफ़ यू कैन गिव रेस्पेक्ट टू वुमेन एंड गर्ल्स एज ह्यूमन बींग्स, दैट इज़ मोर देन सफिशियंट. दिस यूनिवर्सिटी एज अ पॉलिसी हैज़ जीरो टॉलरेंस टू सेक्शुअल हरासमेंट ऑफ एनी काइंड. तो कोई भी एट एनी लेवल, वाइस चांसलर के लेवल से एनी पर्सन डाउन, विल नेवर टॉलरेट एनी काइंड ऑफ सेक्शुअल हरासमेंट ऑन कैंपस. सो प्लीज़ बी वेरी केयरफुल एंड अवॉइड इट. हम नहीं चाहते कि इस कैंपस पे कोई ऐसा इंसिडेंट हो विच कैन बी टर्म्ड एन इंसिडेंट ऑफ सेक्सुअल हरासमेंट. एंड अगर कोई कंप्लेंट आ जाती है तो जितना जल्दी हो सके इस कंप्लेंट को सुनना, जस्टिस देना इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर ऑल ऑफ अस. वन पॉइंट ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द टीम मेंबर्स दैट आई वुड लाइक टू एश्योर यू इज़ दैट हम जितना साथ कंप्लेनेंट का देते हैं उतना ही साथ हम रिस्पॉन्डेंट का देते हैं. वी गिव इनफ चांस टू बोथ पार्टीज to voice their concerns, to voice their grievances, और उनको पूरा चांस मिलता है कि वो कम्प्लीटली अपनी बात हमारे सामने रखें. वन और टू वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो मैं बताई थी कि फ्रॉम अ पर्सनल पॉइंट ऑफ लेवल दैट आई थॉट आई वुड एडवाइज यू, वॉट आर दिस अनवॉन्टेड एक्शंस जो एक्ट में लिखा गया था, एनी थिंग दैट इज़ अनवॉन्टेड और एनी थिंग दैट इज़ अनवेलकम. नाउ दिस इज़ वेरी वेरी डिफिकल्ट स्टेयर. कोई लोग 10 सेकेंड के स्टेयर पे ही चिढ़ जाते हैं. सम पीपल कैन टॉलरेट अ स्टेयर फॉर 20 सेकेंड्स. इट डिपेंड्स फ्रॉम पर्सन टू पर्सन. अगर कोई लड़की कहते हैं कि आप मुझे क्यों घूर रहे हैं, आप ये नहीं कह सकते हैं कि मैं तुम्हें थोड़ी देख रहा हूँ, मैं तो उसे देख रहा था. शी विल हैव नो प्रूफ टू टेल अस कि ये बच्चा मुझे घूर रहा था. अगर वो आके कहती है कि ये मुझे क्लास में बैठ के काफ़ी देर से घूर रहा था, दैट इज़ इनफ. एंड लॉ कैन बी वेरी वेरी स्ट्रिंजेंट. आप प्रूव नहीं कर सकते कि मैं उनको नहीं देख रहा था, यू विल हैव नथिंग टू प्रूव. और अगर आप प्रूव नहीं कर सकते हैं तो इट इज़ अ लूजिंग बैटल. इसी तरह से कॉम्प्लीमेंट्स, नॉट एवरीबडी इज़ हैप्पी विद अ कॉम्प्लीमेंट. अगर आपको कोई अच्छे लगते हैं, किसी के कपड़े अच्छे लगते हैं, तो आमतौर से हम फ्रेंड सर्कल में कॉम्प्लीमेंट दे देते हैं. ओ यू आर लुकिंग गुड वेरी टुडे, अरे बहुत अच्छी लग रही हो, बहुत खूबसूरत लग रही हो. बट सोच समझ के कॉम्प्लीमेंट दीजिए. अगर आपका कॉम्प्लीमेंट किसी को पसंद नहीं आता है, दैट विल बिकम एन एक्ट ऑफ सेक्शुअल हरासमेंट. सिमिलरली प्रॉक्सिमिटी, आप एनी ओपन स्पेस इन अ क्लासरूम सिचुएशन, यहाँ ऑडिटोरियम में किससे कितने करीब बैठे हुए हैं, दैट ऑल्सो मैटर्स अ लॉट. आपके बाजू जो बैठे हुए हैं, अगर वो कंफर्टेबल है, इट्स फाइन.
If that person is not comfortable, then either you move away or sit in a way कि आप वो दूसरे person को परेशान नहीं करें. जब आप लोग ठहर के बात करते हैं, what is the distance to be maintained? Personally, I would say 3 to 4 feet distance. Pandemic बहुत कुछ सिखाया, लेकिन हम भूल गए. Maintain a distance of 4 feet, 5 feet, 6 feet. Society implemented it across the world. In our normal everyday life, let us maintain a distance. ज़्यादा से ज़्यादा 2 feet का distance when you're talking to anybody. 1 feet, I wouldn't be comfortable at all. उससे आगे तो आना ही नहीं है. Then any time it would be treated as sexual harassment. इसके अलावा stalking. Stalking किसी का पीछा करना. Not just physically पीछा करना, कोई रोड से अपने डिपार्टमेंट तक जा रही है उसके पीछे पीछे जा रहे हैं. Not just that, ऑनलाइन पे अगर आप किसी का पीछा कर रहे हैं, stalking somebody online, सोशल मीडिया वगैरह पे, that is also wrong. And any kind of emotional, physical or sexual assault, these are all unwanted acts. We cannot ever think of doing this. How to avoid these? By ensuring safe spaces. कहाँ पर safe spaces? The entire campus. चाहे वो इंटरनल रोड्स हो, हमारा हॉस्टल्स हो, क्लासरूम हो, लैब्स हो, लाइब्रेरी हो, एनी प्लेस, कैंटीन, जिम, हॉस्टल, जस्ट अबाउट एवरी प्लेस स्पेस शुड बी अ सेफ स्पेस. हमारे बिल्डिंग्स कई है, फॉर एग्जांपल डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन एंड ट्रेनिंग के स्टूडेंट्स जब हॉस्टल तक जाते हैं, उनको कई बिल्डिंग्स पार करके जाना होता है. आमतौर से लंच ब्रेक सबका एक साथ होता है. इट डज़ नॉट मीन कि दूसरे बिल्डिंग्स के बॉय स्टूडेंट्स स्पेशली बाहर आके रोड के लाइन पे ठहर जाएं. आप शायद कुछ नहीं कह रहे हैं, आप शायद कुछ नहीं कर रहे हैं, आप सिर्फ ठहरे हुए हैं अपने फ्रेंड के लिए, लेकिन अगर वहाँ से गुजरते हुए लड़कियों को वो पसंद नहीं आ रहा है, देन दैट इज़ ऑल्सो सेक्शुअल हरासमेंट. दे मे ऑब्जेक्ट टू योर स्टैंडिंग देयर ऑन द रोड. दिस इज़ स्पेशली फॉर द गर्ल स्टूडेंट्स. वेन वी टॉक अबाउट द डिजिटल सेफ स्पेसिस, दो या तीन चीज़ें स्ट्रिक्टली नो है फॉर एवरी इंडिविजुअल. डू नॉट गिव एक्सेस टू योर पर्सनल डिवाइसेस टू एनी वन. आपका फ़ोन हो, आपका टैब हो, आपका लैपटॉप हो, अपने डिवाइसेस कभी किसी को ट्रस्ट मत कीजिए. योर बेस्ट फ्रेंड प्लीज़ डोंट ट्रस्ट. इसी तरह से अपना ईमेल, अपना सोशल मीडिया अकाउंट्स कभी किसी से शेयर मत कीजिए. ना पासवर्ड दीजिए, ना आईडी दीजिए. एंड देयर शुड बी स्ट्रिक्ट no exchange of any kind of intimate chat, image, audio or video with anyone. आपको पता ही नहीं चलेगा, आपको लगेगा कि मैं फलां से रिलेशनशिप में हूँ, ही लव्स मी, ही विल नेवर शेयर माई फोटोज विथ एनी वन. लेकिन वक्त बदलते देर नहीं होती है. विद इन मोमेंट्स द बॉय माइट चेंज एंड योर फोटोज मे बी अक्रॉस द इंटरनेट. सो बेस्ट इज डोंट शेयर. फॉर बॉयज़ एंड अदर गर्ल स्टूडेंट्स, अगर किसी के फोटोज़ आपके पास है, यू डू नॉट हैव अ राइट टू शेयर देम पब्लिकली. पब्लिक डोमेन में आप किसी की फ़ोटो उनकी परमिशन के बगैर शेयर नहीं कर सकते हैं. तो अब ऑडिटोरियम में बैठे हुए हैं, कुछ इवेंट चल रहा है, फ़ोटो ले लिए. अब वेरी कॉमन आज के वर्ल्ड में, इवेंट चल रहा है, फ़ोटो लिए, अपलोड कर दिए. हो सकता दैट पर्सन डिडंट वांट टू बी सीन ऑनलाइन. तो बी वेरी केयरफुल व्हेन यू अपलोड फोटोज़. द लास्ट पॉइंट ऑफ ICC विथ this I would like to conclude and invite my fellow colleagues to address a few words to you all. Hamara motto of ICC at Mano is, no law can successfully abolish a vice from a society unless it is abolished from the minds of the people. To hum kitne bhi laws bana le, government of india ke law aa jaye, UGC ke regulations aa jaye, Mano apne kuch laws bana le, lekin ye burai society से उस वक्त तक नहीं जाएगी जब तक कि ये हमारे दिमाग से ना चली जाए. इफ एनीबडी वुड लाइक टू कॉन्टैक्ट ICC, द ईमेल आईडी इज़ देयर. प्लीज़ नोट डाउन द ईमेल आईडी. हर डिपार्टमेंट के नोटिस बोर्ड पे हम सारे मेंबर्स के नाम एंड फ़ोन नंबर्स दिए गए हैं. एनी टाइम यू विश टू कॉल अस, फील फ्री टू कॉल अस. आई वुड नाउ लाइक टू रिक्वेस्ट शफीक सर टू एड्रेस द स्टूडेंट्स एंड वन बाई वन I would request each one of the members of ICC to speak briefly to the students. Thank you, everyone. Assalamu alaikum and good afternoon to all. आप समात फरमा रहे थे मैम प्रोफेसर गुलफशां हबीब साहिबा को. मैडम ने तफसील से आप लोगों से गुफ्तगू की और आपने, मैं देख रहा था कि आप बखूबी उनको सुन रहे थे. कुछ न कहते हुए पहन तो ये उम्मीद रखता हूँ कि आप सभी लोग, जो भी बच्चे न्यू एडमिटेड हैं यहाँ,
आए हैं, ऐसा तो कुछ होगा नहीं, हमें ये उम्मीद है, क्योंकि हम यहाँ जिस टारगेट के लिए आए हैं, हम सबको उस टारगेट को फोकस करना है और उसी में आगे बढ़ना है। बाय द वे, फॉर गर्ल्स स्टूडेंट, अगर कुछ होता है, जैसे मैडम ने भी कहा, हर डिपार्टमेंट में हमने अपने फ़ोन नंबर और मेंबर की लिस्ट सर्कुलेट की हुई है और हर नोटिस बोर्ड पे लगी हुई होगी। अगर नहीं ऐसा है तो हम फिर उसको सर्कुलेट करेंगे। आप इजीली जिससे हम लोगों से फ़ोन पे और मेल से कांटेक्ट कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि हम फ़ोन करेंगे, पता नहीं कौन क्या सोचेगा, कोई कुछ नहीं सोचेगा, आप फ्रीली हम लोगों से कांटेक्ट कर सकते हैं। दूसरे एक ये बात मैं आपसे शेयर करना चाह रहा था, जैसे मैडम ने मेल आईडी यहाँ, प्लीज़ मेल आईडी मैडम ने शेयर की थी, आपने नोट कर लिया, आप मेल लिख सकते हैं, फ़ोन कर सकते हैं। अलबत्ता हमारा जो ऑफिस है वो चेंज होने वाला है, हम शॉर्टली उसको नोटिफाई करेंगे, हमारी जो भी लोकेशन होगी हम वेबसाइट पर डाल देंगे और हमारे कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं। मैं कुछ ना कहते हुए अपने ICC कमेटी की तरफ से DSW का और पूरे मैनेजमेंट का शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों ने हमें टाइम दिया। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल। मायसेल्फ डॉक्टर शाकिरा परवीन, ICC मेंबर एंड आई एम फ्रॉम एजुकेशन डिपार्टमेंट। और यहाँ पर स्टूडेंट्स की तादाद ज़्यादातर एजुकेशन डिपार्टमेंट की है, तो मैं ये बोलना चाहूँगी कि हमारे स्टूडेंट जो है SIPT प्रोग्राम के लिए जो है वो 20 वीक्स के लिए स्कूल्स को जाते हैं अपना टीचिंग प्रैक्टिस और इंटर्नशिप प्रोग्राम के लिए। तो वो लोग जैसा मैडम ने बताया ICC एक्ट के बारे में और बहुत सारे डूज और डोंट्स के बारे में, तो मैं ये बताना चाहूँगी आपको कि सबसे पहले जो है टीचर का ड्रेस कोड किस तरह होना चाहिए, ये आपको डिपार्टमेंट में जो है इसका ओरिएंटेशन दिया जाएगा। टीचर को एज अ टीचर आप किस तरह का ड्रेस पहन के जाना है और क्लासरूम में क्लासरूम मैनेजमेंट आपका किस तरह होनी चाहिए और आप अपने जो है पीयर से किस तरह बिहेव करना चाहिए और आपको जो आप स्टूडेंट से किस तरह बिहेव करेंगे, किस तरह जो है डिस्टेंस आप मेंटेन करेंगे, स्टूडेंट और टीचर के बीच जो है कैसा डिस्टेंस रहना चाहिए और उनके साथ कैसा बिहेव करना चाहिए, ये सारी बातें जो है इस पे मैं इस डिपार्टमेंट में जो है इसके बारे में डिटेल में ओरिएंटेशन दिया जाएगा। देखिए हम कभी कभी अपने पीयर ग्रुप में मजाक में भी कुछ मैसेज हम फॉरवर्ड कर देते हैं, ऐसी चीज़ें मत कीजिए जिससे दूसरों को हर्ट हो, उससे जो है आपका इम्प्रेशन भी ख़राब होगा, आपके फैमिली का इम्प्रेशन भी ख़राब होगा, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ के लोगों के बारे में भी जो है मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। तो सारी चीज़ों को ध्यान में रखिए और हम हमेशा एज एन ICC मेंबर हम रोज़ाना यही दुआ करते कि एक भी केस ना आए और सभी जो है अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छे से निभाएं। और आप अपना आप सिर्फ पढ़ाई करने के लिए आए हैं यहाँ, पढ़ाई कीजिए, अपना कैरियर जो है बनाने की कोशिश कीजिए। थैंक यू सो मच। गुड आफ्टरनून ऑल, माय सेल्फ ज्योति, मैं परचेज सेक्शन में काम करती हूँ और मैं ICC में मेंबर हूँ और आज आप लोग यहाँ सब शामिल हैं, आप नए हैं शायद अभी यूनिवर्सिटी के लिए, तो आप लोगों को यहाँ सिर्फ पढ़ना है। आप कहीं कहीं से आए होंगे, आपके पेरेंट्स आपको बहुत उम्मीदों से यहाँ पे भेजा है, तो आपको उसमें कामयाब होना है, नहीं कि बल्कि दूसरे चीज़ों में आपको इंटरेस्ट बन जाए। और मेरा दरख्वास्त ये है कि आप सोशल मीडिया बहुत कम से कम यूज़ करें और वो आप यूज़ करेंगे लेकिन आपके पढ़ाई के लिए यूज़ करें तो बेहतर होगा। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून।
respected Professor Gulfashan Habib ma'am, Chairperson, ICC member, and overall student induction program coordinator, sirs, and all my dear colleagues and ICC members. And congratulations to all newly admitted students. Myself, I am T. Tunga Arundhati, Department of Computer Science and Information Technology, and I am doing as assistant professor. So one thing madam has given all the information and what is this ICC and all the things and how to behave also. One thing I would like to explain, अपन आपको संभालना पहला इन ईच एंड एवरी स्टेप यू हैव टू केयर वेरी वेरी मच वेर एवर यू आर गोइंग एंड वेर एवर यू आर डूइंग योर वर्क वेर एवर यू आर इन द डिपार्टमेंट इन द हॉस्टल इन द आउटसाइड द यूनिवर्सिटी एंड वेर एवर And shortly we will do the campaigning to all the departments also. There also we can meet you. And if you have any problem, madam has not explained one thing. In the mobile also, anyone give the text messages or bar bar text messages. And I want to talk with you and I want to make a video call. Like, don't entertain all those things. To anybody, not only the students and outside also, staff also, wherever it is. So like that, you have to take yourselves. And you give the respect to each and everyone, to your friends also. First you give the respect to your friends and after that you can give the respect to your teachers also. And give the value to each and every work in your department. For attendance also you need to give the value. You have to respect them. Then only you can give the respect to your in your home and to the teachers also. And lastly, I will give a one small story and I will conclude with that. Suppose nowadays this is a rainy season. In the rainy season, suppose one drop is coming to your hand, what you will do? If the drop is coming to my hand, I will have, because that is very, the drop is very pure, so I will have that one. Suppose the drop is going to the dirty water, what will happen? The pool of water will be, that is all the water is become dirty. If the water is going to sea, what will happen? That water is mixing in that sea water and it the taste is salt. But the water is going to the seashell, what it will become? It will shine. It will shine like a pearl. So I am believing you also become like a pearls. So you have to think where you have to go. So to whom you have to associate throughout your career, so that you can take care of yourselves. Thank you so much. Thank you so much, Professor Gulfisha ma'am. This was really informative and useful talk. Aapne sexual harassment, digital safe space, type of complaints, POSH, objectives of ICC, rights ke baare mein bahut kuch bataya. I hope students ko samajh mein aaya hoga aur samajh mein aaya hoga ki kya kya aapko, kya aapke liye do's hain, kya don'ts hain, aapko kya kya karna hoga aur kya nahi karna hai specially. Thank you, Dr. Shafiq. Thank you, Shakira ma'am, Mrs. Arundhati ma'am, and Jyoti ma'am for giving very useful information to the students. Now I would like to invite Dr. Ehtisham Akhtar sir to deliver formal vote of thanks. Thank you. Assalamu alaikum. Bahut hi acha presentation tha Gulfisha madam ka, aur kafi नॉलेज की बातें थी, खास के नए बच्चों के लिए. और इसे याद रखें और इसे जब तक कैंपस में रहें उस पर अमल भी करें. बहुत अच्छा था ये, और इसको भूलें ना. और ये था कि शुरू से ही सुनना चाहिए, बहुत सारों ने मिस कर दिए सब चीज़ें. और इसके साथ साथ ये जो प्रोग्राम जो है ख़त्म होता है यहीं पर, तो इसके लिए हम सिप की तरफ से
मैडम का, गुलफिसा मैडम का, इनकी तमाम टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ, और इसके साथ साथ IMC की टीम का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपना कीमती वक्त दिया यहाँ पे, काफ़ी अच्छा अरेंजमेंट किए और काफ़ी इसमें लगे भी रहे, और ऑडिटोरियम के जिम्मेदारान का कि उन्होंने कि वक्त पे AC वगैरह चलाए इसके लिए भी, और काफ़ी अपना कीमती वक्त दिया, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और इस प्रोग्राम के चेयरमैन का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने काफ़ी अच्छी तरह से मैनेज किया इनको। ठीक है, इसके साथ ही ख़त्म होता है।